सो दिल्ली टॉप 20 अगर जो दिल्ली में टॉप 20 प्लेसेस जो मस्ट विजिट है उससे भी कनॉट प्लेस। हम लोग आए हैं बेंगल्स। हम लोग आ गए हैं इंडियन कॉफी हाउस में और ये सबसे पुराना कॉफी हाउस है दिल्ली का। Top 20 things to do in Delhi is also come to Delhi Heart. So come here, Delhi Heart. You can do two things actually. You can eat and you can also shop. बहुत अच्छे से इंडियन हैंडक्राफ्ट्स के लिए जो मुझे तो ये एम्पोरियम बहुत पसंद है। तो 1936 में ये बना था। बेसिकली ये लोधी डायनेस्टी के सॉरी we have two dogs. Yes, rolling. लोधी कॉलोनी में आर्ट डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे हर एक दीवार पे बहुत ब्यूटीफुल डिजाइन्स बने हुए हैं, बहुत ब्यूटीफुल ग्राफिटी बनी हुई है एंड इट्स अ मस्ट विजिट। लाइक इफ यू वांट टू क्लिक पिक्चर्स आपको यहाँ पे आना चाहिए। इट्स ब्यूटीफुल। जूसी खान चाचा के स्पेशल रोल्स खाने जा रहे हैं हम। खान मार्केट इज ब्यूटीफुल। एशिया का वन ऑफ द रिचेस्ट मार्केट्स है खान मार्केट और बहुत एक्सपेंसिव। मेरा फेवरेट भी है। स्टूडेंट फ्रेंडली, बजट फ्रेंडली शॉपिंग। यू मस्ट कम हियर। आपको यहाँ पे विजिट करना चाहिए। सरोजिनी नगर टॉप 20 थिंग्स टू डू डेफिनेटली। ये दरगाह बहुत ही फेमस है। दिल्ली का एक बहुत फेमस दरगाह है निजामुद्दीन की दरगाह। बहुत बड़ा दरगाह है। हम लोग अभी हैं सुंदर नर्सरी में। सुंदर नर्सरी बहुत सुंदर पार्क है, इंडियाज़ हेरिटेज पार्क। सुंदर नर्सरी में बेसिकली बहुत सारे प्लांट्स हैं जो कि ये हेरिटेज प्रिजर्व करता है। मेरी दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड मुझे लेके आई है चांदनी चौक में। यस, चांदनी चौक अगर आप आ रहे हो ना तो कुछ खाओ ना खाओ, शॉपिंग करो ना करो, लेकिन दौलत की चाट जरूर खाना। हम आ गए हैं जामा मस्जिद में। मेरी फेवरेट जगह बनती हुई जा रही है ये जामा मस्जिद। ये मेरा तीसरा या चौथा बार होगा आना। पहाड़गंज बहुत ही कलरफुल है। दिल्ली का एक बहुत ही ऑल्टरनेट कल्चर है पहाड़गंज। ये बहुत बार चंपाकली आ चुकी है, मैं कभी भी नहीं आई थी। बहुत छोटा सा स्पेस है बट क्या स्पेस है, अल्टीमेट। लुक एट दिस रोटी। अगर आप जामा मस्जिद घूमने आ रहे हैं और पुरानी दिल्ली का प्लान बन रहा है तो आपको अल जवाहर जरूर आना चाहिए। अब हम आ गए हैं टॉप 20 दिल्ली मस्ट विजिट प्लेसेस में आए हैं हम। हौस खास विलेज में हम आ गए हैं। So you must come to this bakery में जरूर आइएगा। It's very like बाहर नहीं है ये बेकरी, थोड़ा अंदर को है। तो आप जैसे हौस खास के अंदर आते हैं, इम्परफेक्टो है आपके साथ, उसके बाद ही एमआर बेकरी। और यहाँ पे जो है बहुत स्ट्रीट फूड है, यहाँ पे फिश मार्केट है और यहाँ पे फुचका है। बहुत कुछ मिल जाएगा, मतलब प्रॉपर स्ट्रीट फूड है, खाना पीना फुल आपका जो है सीआर पार्क में खाना पीना होने वाला है। सो मस्ट विजिट। हाँ, दिल्ली टॉप 20 में सीआर पार्क इज मस्ट विजिट। ओके, सो हम आ गए हैं सीपी कनॉट प्लेस बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर लोकेशन है। सेंट्रल दिल्ली में मार्केट एरिया है। यहाँ पे आपको भतेरी चीज़ें मिलेंगी, बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। कनॉट प्लेस इज़ वन ऑफ द प्राइम लोकेशंस ऑफ दिल्ली। और अगर आप सीपी आते हैं तो यू विल बी स्पॉइल्ड फॉर चॉइसेस। इतने चॉइसेस है आपके पास। एग्जैक्टली। तो आप खाने के लिए आ सकते हैं, आप शॉपिंग के लिए आ सकते हैं, आप बजट फ्रेंडली चीज़ों के लिए आ सकते हैं, आप मूवी के लिए भी आ सकते हैं, फिल्म्स के लिए भी आ सकते हैं। और मेरी कुछ स्पेशल खास प्रेफरेंसेस हैं इस जगह पे, जो दिल्ली की बहुत ही पुरानी चीज़ें हैं, पुरानी दुकानें हैं खाने के लिए।
हम लोग आए हैं वेंगर्स, जो कि बहुत ही पुराना बेकरी है दिल्ली में, और यहाँ की स्पेशलिटीज़ बहुत सारी हैं, मोस्टली बेकरी आइटम्स। और मेरा फेवरेट जो मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ वो ये है कि यू शुड डेफिनेटली ट्राई द मशरूम पैटीज एंड द मटन पैटीज विद शामी कबाब। आई लव द शामी कबाब। इट्स नॉट वेरी एक्सपेंसिव बट इट्स जो स्टैंडर्ड प्राइस अराउंड 80 रुपीज़ का होता है शामी कबाब, बहुत यमी होता है। एंड आई ऑल्सो लाइक सम ऑफ द केक्स ओवर हियर विच आर वेरी फेमस, बहुत फेमस केक्स है। इसके बारे में मैं बोलना चाहूँगी कि यहाँ पे यू नो बटरस्कॉच केक और डार्क चॉकलेट केक, ये 2 केक्स जो हैं मेरे फेवरेट हैं यहाँ के। और मैं कोशिश करती हूँ कि एटलीस्ट कोई मेरे हर बर्थडे पे तो यहीं से केक आता है, बिकॉज आई लव द केक्स हियर एंड आई लाइक द चॉकलेट फ्रैंकफर्टर रिंग विच इज़ माई रिकमेंडेशन। मुझे वो बहुत अच्छा लगता है। सो येस, यू शुड डेफिनेटली ट्राई दिस प्लेस आउट इफ यू आर कमिंग टू दिल्ली। आपको यहाँ पे बहुत सारे बुक्स भी मिल जाएंगे ऐसे ही स्ट्रीट पे वॉक करते करते, जो कि आपको नॉर्मल बुक स्टोर्स में थोड़े से एक्सपेंसिव मिलेंगे, आपको यहाँ पे चीप मिलेंगे। एंड दिस वन ट्रिक, वाई आर दे चीप, क्योंकि ये होलसेल में आते हैं यहाँ पे, बट यू ऑल्सो हैव टू चेक कि पेजेस कंप्लीट है या नहीं। सो दैट्स वाई यू नो देयर कैन बी सम पायरेटेड बुक्स एज वेल, बट आपको चेक करना पड़ेगा। ऑल्दो देयर इज अ लॉट ऑफ वैरायटी ऑफ बुक्स स्प्रेड थ्रू द स्ट्रीट्स ऑफ सीपी, और आपको डेफिनेटली यहाँ पे बहुत सारे बुक्स मिल जाएंगे बहुत ही कम दाम में। तो आप आइए, अगर आपको बुक्स का बहुत शौक है तो आप चीप बुक्स यहाँ से देख सकते हैं, बट यू हैव टू बी स्मार्ट अबाउट इट। हम लोग आ गए हैं इंडियन कॉफ़ी हाउस में, और ये सबसे पुराना कॉफ़ी हाउस है दिल्ली का। और कोहली, तो तुम तो पहले यहाँ आ चुकी हो। मैं यहाँ पे बहुत बार आ चुकी हूँ, जब मैं कॉलेज में थी तब भी आती थी, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली है, बहुत चीप है एंड द फूड इज़ डिलिशियस, बहुत डिलिशियस खाना है। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ तो मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ यहाँ, जो भी ओहिनी लेकर आई है, थैंक्स टू यू। तो अभी हमें बहुत भूख लग रही है, हमने बहुत कुछ ऑर्डर किया है। हमने हॉट कॉफ़ी ऑर्डर करी है, हमने फिंगर चिप्स ऑर्डर करे हैं, देन वी ऑर्डर्ड वेज चाउमीन और मटन कटलेट। मटन burger. So mutton cutlet and mutton burger both is for 55 rupees. So I'll have mutton burger. So I'm having mutton burger. She's having the वेज चाउमीन जो कि सिर्फ 55 रुपए की है। और उसके अलावा तुमने एक मंगवाया था फिंगर चिप्स इज 33 bucks guys. एंड ट्रस्ट मी, आपको टेस्ट बहुत अच्छा मिलेगा। इट्स एक्चुअली वेरी फुलफिलिंग। एंड यहाँ पे हॉट कॉफ़ी का आप एक बार गेस करिए क्या प्राइस होगा, सिर्फ 36 रुपीज़, 36 रुपये बस, यानी सो इट्स रियली बजट फ्रेंडली, इट्स रियली नाइस एंड यू गेट अ नाइस रेट्रो फील ओवर हियर, क्योंकि बहुत पुराना जगह है, पुराने लोग आते हैं यहाँ पे, तो इट्स रियली नाइस। द एम्बियंस इज आल्सो वेरी नाइस, सो यू मस्ट कम हियर इफ यू आर कमिंग टू सीपी। ओल्ड काइंड पर्सन हूँ, ओल्ड स्कूल। Priyanka is our old school. I'm an old school girl. I'm also an old school soul. Really? Yes, very much. सारे स्टेट्स के आपको एम्पोरियम मिलेंगे। महाराष्ट्र के बिल्कुल सामने अभी हम खड़े हैं, महाराष्ट्र, बांग्ला, आंध्र प्रदेश, दिल्ली और कश्मीर, गुजरात। आप बस से किसी भी स्टेट का नाम लीजिए और आपको यहाँ पर वो सब मिल जाएगा। अगर आपको शॉपिंग के लिए आना है तो ये बहुत ही यूनिक पार्ट है सीपी का, जहाँ पे आपको स्टेट्स के बहुत ज़्यादा शोरूम्स मिलेंगे, हर एक स्टेट को रिप्रेजेंट करते हुए, वहाँ की हाथकरघा को दर्शा रहे हैं, यहाँ की चीज़ें, आर्टिस्टिक काम है बहुत ज़्यादा। एंड आई वुड डेफिनेटली रिकमेंड यू टू कम अगर आपको एथनिक चीज़ों का बहुत शौक है तो। सो इट्स एक्चुअली जस्ट ऑपोजिट टू इंडियन कॉफ़ी हाउस, और ये पी ब्लॉक के सामने पड़ता है। ये बहुत ही ज़्यादा लाइक पॉपुलर भी है, लोगों को पता है इसके बारे में, तो आप डेफिनेटली विजिट करिएगा अगर आपको वेरियस स्टेट्स की चीज़ों को खरीदना है तो। सो दिल्ली टॉप 20 प्लेसेस में से एक प्लेस ऐसा भी है जो मस्ट विजिट है, वो है लोधी गार्डन। और इस समय हम वहीं पे मौजूद है, और ये पूरी जो
लोधी गार्डन है 1936 से बना हुआ है। वेल ओहिनी, इसके बारे में थोड़ा सा तुम और मुझे डिटेल में बताओ। हाँ, बिकॉज इट्स हिस्ट्री, सो प्रियंका इज लाइक ओहिनी तो मुझे डिटेल में बताओ। बैड विद हिस्ट्री। So बेसिकली लोधी गार्डन जो है ये 4 मॉन्यूमेंट्स को लेके बनता है। ये लोधी डायनेस्टी के पीरियड से है। सो मोहम्मद शाह का मकबरा है यहाँ पे, सिकंदर लोधी का मकबरा है यहाँ पे, बड़ा गुंबद है और शीश गुंबद है। ये 4 चीज़ें हैं यहाँ पे और इट्स अ ब्यूटिफुल गार्डन ओवर हियर। इट्स अ ग्रेट पब्लिक स्पेस टू बी इन। अगर आप फैमिली के साथ पिकनिक पे आएंगे तो इट्स रियली नाइस। अगर आप दोस्तों के साथ आएंगे पिकनिक पे या कुछ भी चिल करने के लिए, यू कैन जस्ट कम हियर विद फूड एंड इट्स लाइक एन ऑल्टरनेट टू इंडिया गेट। सो इट्स अ ग्रेट पब्लिक स्पेस, यू कैन कम हियर and it's a must visit because it's a beautiful garden. बहुत सुंदर garden है, a lot of flora fauna. So in case you want to just chill, relax और दिल्ली में है, आप एक दिन पूरा आराम से spend करना चाहते हैं तो ये जगह बढ़िया है। प्लीज आइए, बहुत सुंदर जगह है। बहुत सुंदर फोटोग्राफ्स क्लिक होती हैं यहाँ पे। हाँ, I know. ये है ABP न्यूज़, आपको रखे आगे।